अस्सलामुअलैकुम भाई। भाई ये नंदुरबार से मैं मादी आपके पास लेकर आया, जैसा फोटो वीडियो में आपको जो डिटेल बताई थी अभी आप लाइव में देख रहे हो, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी मादी लंबा सफर करके आपके घर तक पहुंची है। तो भाई अभी आपको लाइव में देखकर कैसा लग रहा है भाई? जज़ाकल्लाह भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया भाई, शुक्रिया। और आपको ट्रांसपोर्ट कैसा लगा भाई? अच्छा लगा कि पहली बार मैंने ऐसा देखा कि भाई आप घर तक हमारे देना है। इंशाल्लाह भाई। और बकरी के अंदर कोई भी तरीके की अगर प्रॉब्लम अगर आती है अगर है इंशाल्लाह, तो एक बार कॉल कर देना भाई, है ना? ओके।